मुझे लगता है सर्दी में ऑलमोस्ट सभी को मक्का और मेथी के पराठे पसंद आते होंगे। तो मैं भी आज बना रही हूँ डिनर में। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे मक्का का आटा लिया है, पर मक्का के आटे में मैंने थोड़ा सा यहाँ गेहूं का आटा भी मिलाया है और नमक मिर्च डाल दिया है मैंने। इसमें डाली हींग भी, क्योंकि हींग का ना टेस्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है और रात में थोड़ा पराठे हैवी होते हैं तो डाइजेस्ट भी हो जाते हैं अच्छे से। तो इसलिए यहाँ पर मैंने एक डो भी तैयार कर लिया अच्छे से। थोड़ा सा मैंने इसे रेस्ट के लिए रखूँगी, इससे अच्छे पराठे बनेंगे। यहाँ मैंने शुरू भी कर दिए हैं पराठे बनाने। पराठे बनाने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि मक्का का आटा अच्छे से नहीं बाइंड हो पाता है, इसलिए मैंने गेहूं का मिलाया था। और मेरे पराठे ऑलमोस्ट रेडी हो जाएंगे और इससे हम चटनी और अचार के साथ खाएंगे।